unmute all. As per my direction, unmute all. One by one. Hello. Introduce yourself. Listen. How to introduce yourself? First, introduce myself. Myself, Mr. Fahim Kharaj. Myself. Fahim Kharaj, Professor Fahim Kharaj. From today we study, we teach you. आपण कुठली स्टडी करणार आहोत? गॅलेक्सी ग्रँड प्राइम. कॅमेरा बंद कर तुझ आणि तू लेक्चरला बसलायस. लेक्चरला बसलायस, ग्रुप मध्ये बसू नको. सिंगल बस. इज लास्ट वॉर्निंग फॉर यू. फ्रॉम टुडे वी आर स्टडी FHS. व्हाट इज FHS? फाउंडेशन ऑफ ह्यूमन स्किल. What is FHS? Foundation of human skin. Now, what is human skin? It means your behavior. जसं आता एकाला ओरडलं मी त्याचे बिहेवियर मुळे. कंपनी लाईफ मध्ये इन ऑर्गनायझेशन सिस्टीम जर तुम्ही असं बिहेव केलंय, लाईक आता तो तिथे बसलाय, त्याचा मित्र म्हणा की दुसरा मोबाईल दाखवतोय, इट इज अ गुड बिहेवियर. तर तुम्हाला कंपनी लाईफ मध्ये ऑर्गनायझेशन सिस्टीम मध्ये जे बिहेव करायचंय, आउट ऑफ दिस हाऊ कॅन यू प्रेझेंट युअर सेल्फ. All our thing you have studied here, okay? And this study is your foundational course for human behavior. From this, you can study the how can the human being are work. So, we start karnyacha aadhi, your syllabus discussed aadhi, we started your introduction. Time of introduction, your name, your last college name, and other thing are explained. Okay, let's start one by one. Introduce your name. 80554B77 कोण आहे? Yes, unmute and introduce yourself. Unmute. Hello sir, I am Sangami Tambe. From which college? Sangami. Speak your mic. Sangami. Tell your school name, college name. My school name Navjeevan High School Shiv and college Sriman Chandulal Seth High School. And junior college. Okay, which faculty you can select for the 12th HSC? Arts, Commerce, Science? Science. Yeah, from Science faculty. Which one you like? Physics, Chemistry, Biology? Sir, our sound break hotoy. Hello, awaaz hotoy? Sir, break hotoy sound tumcha. Stream science, stream. Hello. Hello sir. Sir, sound break hotoy madhe. Mala tujha awaz clear yetoy. Sir, tumcha awaz break hotoy. One second, mi dusrya kade adhi detail yeto. Okay. Galaxy Grand Prime, introduce yourself. हॅलो हॅलो, आवाज येतोय? हॅलो, इंट्रोड्यूस युअर सेल्फ. हॅलो
Unmute first. Ah, yes. Tell your name. अरे नाव बोलायला काय लागायचं. हॅलो ए वर्षे बाजूला हात ना अब्रार कादरी अनम्यूट यू सर. अब्रार कादरी हेलो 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 हॅलो हॅलो सूरज अनम्यूट युअर सेल्फ. सूरज हॅलो हॅलो अरे इंट्रोडक्शन देणे मे इतनी डल क्लास स्टूडेंट है यार. इंट्रोडक्शन देणे मे तुम्हारी हालत बेकार है. तो क्या वर्क में सीख रहे थे तुम लोग. जस्ट खुद का सेल्फ नहीं इंट्रोड्यूस कर पा रहे एंड वुमन स्कूल सीखने बैठे. लेट्स स्टार्ट टुडेस टॉपिक डायरेक्टली. आई नेवर वांट यू introduction and all. We started from this. Yes, syllabus is foundation of human skill. Okay, and this human skill we are studying the first point and first chapter of first module, understanding of human's nature. The nature regarding to yourself, your behavior. The natural behavior. Okay, ह्याच्यामध्ये तुमचं नॅचरल जे काय असतं लाईक कुठेही हसणं कुठेही रडणं कोणाचाही छेड काढणं जे तुमच्या अंगातून जायला मागत नाही याबद्दल आपण शिकणार आहोत. आणि त्याने काय इफेक्ट होतो ऑन युअर कमर्शियल लाईफ. इट वॉज इफेक्टेड ऑन युअर कमर्शियल लाईफ इन ह्युमन नेचर. नेचरली आणि त्या नेचरचं किती यूज होतं कॅन स्टडी वेल किती तुम्हाला युजफुल आहे हे आपण त्यावर डिस्कस केलं. सेकंड इज group behavior. The naturally the single behavior and group behavior are different. Time of group, the command of direction, unity of direction and group skill are there jo sabko pasand hai karna padta hai. And time of natural single person akele honge to jo tumhe chahiye for single person want jo tumhari want hai tum kar sakte ho. This is different. Okay, understand. The next thing is the third module is organized culture and motivation workplace. Organized culture yani wahan ki culture, organization ki culture yani commercial life system on time of commercial behavior. What is the commercial behavior here? The different number of commercial behavior. The behavior of human skill under wearing of clothes. Ab human skill hai aur organization hai to kaun si human behavior hogi. The formal is first, then under the formal your haircut. The formal haircut, आजकल के हेयरकट में तो क्या स्टाइल है एक साइड से सब बाल गए बॉयज के लिए. अंडर दिस बिहेवियर यू आर नॉट क्लियर योर डिग्री कोर्स. अगर मेरे अंडर है और एफएचएस में अगर वैसे बाल वाला कोई आए तो आई कैन गिव केटी डायरेक्टली इंटरनल एंड एक्सटर्नल.
मैं तुम्हें कोई और एक्सक्यूज देने वाला नहीं. देन ऑर्गेनाइज देन चेंज एंड क्रिएटिविटी. चेंज एंड क्रिएटिविटी के बारे में डिस्कस करना है. देन स्ट्रेस द मेन पार्ट ऑफ योर बिजनेस. वर्क स्ट्रेस, फैमिली स्ट्रेस, फाइनेंशियल थिंकिंग स्ट्रेस एंड ऑल. और उन स्ट्रेस को कैसा स्ट्रेस रिकवर किया जाता है, ट्रैक किया जाता है. ऑल थिंग यू आर स्टडीइंग योर फोर मॉड्यूल ऑफ दिस सेक्शन और दिस सेमेस्टर. योर फर्स्ट मॉड्यूल सेमेस्टर. द फर्स्ट सेमेस्टर मॉड्यूल, द फर्स्ट मॉड्यूल इज अंडरस्टैंडिंग ऑफ ह्यूमन नेचर. रिगार्डिंग टू ह्यूमन नेचर, द फर्स्ट इज इंडिविजुअल बिहेवियर. इंडिविजुअल बिहेवियर मीन्स इंडिविजुअल पर्सन बिहेवियर अंडर दिस कंसेप्ट ऑफ मैन. इंडिविजुअल डिफरेंस क्या डिफरेंस होता है. लाइक किसी कोई लेफ्ट हैंड रहता है, कोई राइट हैंड रहता है, कोई बोना रहता है, कोई ऊंचा रहता है, कोई गोरा रहता है, कोई काला रहता है. इज थिंकिंग ऑफ इंडिविजुअल बिहेवियर. तो बिहेव करते हैं लाइक द पर्सन इज. हमें पहली कंसेप्ट क्या सिखाएंगे, तो कंसेप्ट इज मैन, कि वो आदमी है. देन सेकेंड कंसेप्ट में क्या बोलने वाला है, कि आदमी को हम कैसा डिफाइन करते हैं. इट इज इंडिविजुअल डिफरेंस, कि हम किसे इसको डिफर करते हैं. देन फैक्टर अफेक्टिंग ऑन इंडिविजुअल, कौन कौन से फैक्टर इफेक्टिंग करते हैं. लाइक द फैक्टर ऑफ सोसाइटी. विच वन फैक्टर होंगे, सोसाइटी फैक्टर. द फर्स्ट इज सोसाइटी थिंक, कि सोसाइटी कैसे थिंक करती है रिगार्डिंग टू यू. जैसे तुम्हारा बिहेवियर रहेगा, सोसाइटी इज लाइक थिंक करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, एनी प्रोफेसर, किसी प्रोफेसर को उसकी एज के हिसाब से नहीं, उसके बिहेवियर के हिसाब से देखा जाता है. अब अगर एक ईयर प्रोफेसर और तुम कम एज के होंगे, फिर भी तुम्हें फैमिली में, अदर पर्सन के स्टूडेंट के फैमिली में जो बिहेव किया जाता है, दिस बिहेवियर इज मस्ट. ओके, देन पर्सनैलिटी एंड एटीट्यूड. व्हाट आर द डिफरेंस बिटवीन पर्सनैलिटी एंड एटीट्यूड. गैलेक्सी ग्रैंड प्लान, क्लोज योर कैमरा नाउ. पर्सनैलिटी, then the personality attitude. What are the difference between personality and attitude? Personality is your behavior, the natural behavior, and attitude it is creating behavior. Attitude is creating behavior. So tum create karte ho, tum behave karna chahte ho, is like ki main aisi hu, main aisa hu, but you are not. It is your attitude. Then in creating attitude mein tumse kuch default ya fault hota hai, aur fault ki wajah se tumhara attitude toot jata hai ya become the fault. As well, the personality is your natural behavior. On the other natural behavior, your behavior is natural. So effective rehta hai ki tumse agar tum na chahe, if not want, that's if you doesn't want, that's time also you do it. Agar tumhe niche phir bhi tumse ho jata hai. Under this point we are study the determine of personality. Yani har ek ki different personality ko determine karenge. That personality treats ki theory ki study karenge. Jis theory mein usne kaise person ki पर्सनालिटी को डिटरमाइन करना है वो सिखाएगा. देन बायोटिक मॉडल्स की स्टडी करेंगे. टायर्स एंड इम्पोर्टेंस के बारे में स्टडी करेंगे. देन अदर पर्सनालिटी की कुछ विंडोज एंड स्टडी है, और उनके कुछ एटीट्यूड कंपोनेंट्स है, और उनकी कैलकुलेटर्स है, उसके बारे में स्टडी करेंगे. देन द नेक्स्ट पॉइंट इन दिस मॉड्यूल इज अ थिंकिंग, लर्निंग एंड सेटिस्फैक्शन. थिंकिंग, लर्निंग एंड सेटिस्फैक्शन. अंडर दिस thinking skill, per person thinking skill is different. The thinking skill ke iske liye study karne wale hain. Thinking style, style of thinking are different. Then thinking style and habit. Then marginal skill and development skill. What are the difference between marginal skill? Under marginal skill you just think and do it, and development skill you think, plan and do it. What are the difference? The marginal skill and development skill. Under the marginal skill you just think, normal think karte hain. अंदाजा लगाया जाता है, बट होता है या नहीं होता आई डोंट नो. बट द डेवलपमेंट स्किल यू आर द थिंग प्रोफेशनली थिंग, देन प्लान एंड देन वर्क. देन लर्निंग एंड कैरेक्टर स्किल. व्हाट आर द लर्निंग ऑफ कैरेक्टर स्किल, ऑफ थिंकिंग बिहेवियर, लर्निंग बिहेवियर एंड पर्सन. अब लर्निंग के अंदर क्या कैरेक्टर स्किल है, तो लर्निंग का पैटर्न क्या है, थ्योरी ऑफ लर्निंग कैसे स्टडी की जाती है. देन इंटेलिजेंसी क्या है, टाइप्स क्या है, आईक्यू ईक्यू एसक्यू से पैटर्न क्या है. IQ level, EQ level, SQ level to calculate किया जाता है. अंडर वर्क पहले
मतलब वर्क प्लस में जो कैलकुलेट किया जाएगा उसके बारे में तुम्हें सिखाया जाने वाला। देन परसेप्शन ऑफ फ्यूचर एंड फैक्टर इन्फ्लुएंस इंडिविजुअल परसेप्शंस। अब प्री रिसेप्शन में फीचर्स क्या है, फैक्टर कौन से इन्फ्लुएंस करते हैं, जो प्री रिसेप्शन से होते हैं, उसके ऊपर इस टॉपिक में हम लोग इस मॉड्यूल के अंदर हम स्टडी करेंगे। देन सेकेंड मॉड्यूल अंडर द 50% सिलेबस आर डन, द सेकेंड मॉड्यूल इज इंट्रोडक्शन टू ग्रुप बिहेवियर। ग्रुप बिहेवियर द फर्स्ट मॉड्यूल इज स्टडी फॉर, द फर्स्ट मॉड्यूल इज स्टडी फॉर इंडिविजुअल ह्यूमन बींग, एक सिंपल पर्सन, अकेले पर्सन के बारे में क्या क्या स्टडी करने वाले, विच पॉइंट वी आर स्टडी। द फर्स्ट इज इंडिविजुअल बिहेवियर, सिंपल पर्सन, इंडिविजुअल पर्सन अकेले का क्या बिहेवियर होता है, देन इज बिहेवियर पर ऑन हिज पर्सनैलिटी एंड एटीट्यूड पे क्या इफेक्ट होता है। अगेन द थिंकिंग पावर ऑफ इंडिविजुअल पर्सन, लर्निंग पावर ऑफ इंडिविजुअल पर्सन एंड प्री रिसेप्शन पर्सन। ओके Then the next module is introduction to group behavior. Group behavior means the behavior of more than one person. Behavior of more than one person. अब जब group रहता है तो natural है कि एक की नहीं तो सबकी सुननी पड़ती है. Then nature, it is a nature. The group dynamic nature. Then types of group. The behavior of model. Under this behavior, we are studying the role, status, and procedure of structure. Okay. Then the next is team effect, efficiency, or team effectiveness, efficiency or effectiveness. So, team ki efficiency or effectiveness kya hota hai? Then, agar efficiency calculate kare, to nature of efficiency kya hai? Types of teams kya hote hai? Sports team for playing, working team for working purpose. T team for chai pine ke liye. The number team and the number of team ke number of natures and number of natures and number of forming pattern, number of forming pattern, number of ideas, number of goals and number of achievements are the team effectiveness. Then setting of goal. So which one setting of goal? The setting of goal achieved by this team. The team ka aim rahega, kisi purpose ke liye team generate hoti hai. Under this aim, this team are generated. Of this team generation is done by efficiency. Then organization process and or system. Organization process and system mein kya hai? Power and politics. Ye organization ka process bhi hai aur system bhi hai. The nature of base of power. Power kiski rehti hai? Employee ki rehti hai, employees ki rehti hai, aur politics nature kiska rehta hai? Out of the business. Jo politician person rehte hai aur unke beech mein hone wale politics ka rehta hai. It means a human behavior regarding to the your promotion. Politics nature means the human behavior regarding to your promotion. तो उस promotion के लिए क्या-क्या किया जाता है? जो senior होता है उसको अलग-अलग दूसरे junior के बारे में बुरी बातें बताई जाती है ताकि उसको उस साइज से अलग किया जाए, then इसका promotion किया जाए. The different number of nature is behavior of organization type. It is the organization process or system. Then causes of organizational politics. Few causes are there. The main causes is your promotion. The second causation is politics regarding to your. Dusra politics kaun sa hota hai? Regarding to your competitor. Jo tumhara competitor rahega, similar rahega, lekin tumse well performed rahega, to usko kaisa neecha dikhaya jaye. Okay. Then organization complex and resolution. Kya complex rahega? The complex feature types. The complex feature types. Causes of leading to organization complex. अब इसमें कौन सा कॉम्प्लेक्स होने वाला है? The working complex. अब जब ग्रुप रहेगा तो बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल आर डिफरेंट एंड द डिफरेंट बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल्स कम टूगेदर एंड फॉर सिंपल वर्क, तो उनकी थिंक पावर अलग अलग रहती है और इन थिंक पावर को कंबाइन करना ही कॉम्प्लेक्स है. द टाइप्स ऑफ कॉम्प्लेक्स, कॉजेस लीडिंग टू ऑर्गेनाइजेशन कॉम्प्लेक्स, लेवल ऑफ कॉम्प्लेक्स. Then way of resources, different number of time points are clear in the organizational complex. Then the last or third module, second last or third module of your study, organizational culture and motivational workplace. Organizational culture, yani this culture ka rehta. For example,
वहां का ऑर्गेनाइजेशन फैक्टर द फर्स्ट इज उसके अंदर हम लोग स्टडी करने वाले कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. तो क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर के? योर नेचुरल कल्चरल इज अदर एंड ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर इज डिफरेंट. नेचुरल कल्चर में क्या रहता है? योर कल्चर, योर वेरिंग पॉइंट, योर वेरिंग, योर बिहेवियर एंड अंडरस्टैंड. एंड ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर मीन्स ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर. अंडर दिस बिहेवियर ऑर्गेनाइजेशनल ऑर्गेनाइजेशनल पैटर्न ऑफ बिहेवियर, वेरिंग ऑफ क्लोथ एंड एक्सेट्रा. देन वहां कैसे तुम्हें बिहेव करना है फॉर्मल एंड ऑल इज ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर है. देन टाइप्स ऑफ फंक्शन एंड बैरेज, टाइप्स ऑफ फंक्शन एंड बैरेज ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. अब टूडे क्या इसके अंदर कौन कौन से टाइप्स ऑफ फंक्शन रहेंगे? तो वर्किंग फंक्शन, मोटिवेशनल वर्किंग फंक्शन, जो तुम्हें मोटिवेट करने वाले. फॉर एग्जाम्पल ये बॉयज में बहुत है कि टूडेज बॉयज को फॉर्मल पहनना यानी अंकल दिखना, यू नो फील लाइक अंकल, तो वो लोग फॉर्मल पहनते नहीं है. और टाइम ऑफ इंटरव्यू फॉर्मल इज मस्ट. और वो फिर फॉर्मल पहनते नहीं है तो अवार्ड में मैक्सिमम 80,000 सैलरी तो मिलती है, लेकिन एक्चुअल में अवार्ड में वो लोग क्या काम कर रहे हैं तो पता चलता है कि ही इज वर्क लाइक ए हेल्पर. बिकॉज उसका वेयरिंग पैटर्न क्या था? वो टी शर्ट पहनता था. एंड ऑर्गेनाइजेशनल सिस्टम टी शर्ट एंड जीन्स ये वर्कर्स पहनते हैं. बिकॉज ये लोग ये कपड़े जल्दी रफ नहीं होते इसलिए वो वर्कर्स या लेबर्स को दिए जाते हैं. As compared to formal wearing is a managerial function. एक manager formal blazer वगैरह पहनता है, वो कभी कोई लेबर नहीं पहनता. तो टी शर्ट पहनना या ब्लेजर पहनना या फुल फॉर्म में फॉर्मल रहना जिसे तुम अंकल कॉल करते हो, इट आर द डिफरेंट. जो तुम्हें अंकल कॉल करना लगता है बट इज द मेन कि तुम्हारे वेयरिंग क्या होना चाहिए. एक फॉर्मल पहनने वाला बंदा या वेयरिंग ऑफ साड़ी इन गर्ल्स अंटी लगती है तुम्हारे लैंग्वेज में बोला जाता है, बट इज नॉट आंटी कॉलिंग. यह क्या होता है? इज अ फॉर्मल वेयरिंग ऑफ योर ट्रेडिशन एंड फॉर्मल वेयरिंग ऑफ योर कल्चर, ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. बट अगर इसको अगर तुम वेयर ही नहीं करोगे तो तुम्हें उसकी प्रैक्टिस या फिर तुम्हें उसका पॉलीवेंस नहीं होगा. अगर तुम्हें उसकी पॉलीवेंस नहीं होगी तो तुम्हें जब वो कभी अचानक पहनने पड़ता है टाइम ऑफ इंटरव्यू, यू आर फीलिंग ऑफवर्ड. एंड यू आर फीलिंग ऑफवर्ड देन यू आर अटेंडिंग इंटरव्यू इज ऑफवर्ड. And if you are attending interviews offered later, you are directly rejected for organizational work. This is maximized higher grader educated log hai ghar mein baithe hue. The reason is unki clothing ko dekho, unke kapde ke pehne ko pattern ko dekho. It is organizational culture ki unki wearing pattern wrong hai. Unhone khud ko kabhi motivate nahi kiya. Okay, the last point in organization content, the motivation of workplace. Under this motivation of workplace, concept of motivation, किसी को motivate कैसा किया जाए कि वो कर सकता है, theory of motivation. Then under theory of motivation, Maslow and P. Hazelberg, Doll Factor, MC Journey, theory of X and theory of Y की study करेंगे. Okay, then last point is ऑर्गेनाइजेशनल चेंजेस, क्रिएटिविटी एंड डेवलपमेंट ऑफ वर्क स्पेस. आजकल के जो चेंजेस आए, फॉर एग्जाम्पल टाइपराइटर की जगह कंप्यूटर का आना, यूनिक टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, डेवलपमेंट सेक्टर, एंड्रॉइड सिस्टम एंड ऑल. और इसकी वजह से वर्क स्पेस कौन सा आ रहा है? तो वर्क स्पेस इट मीन्स द स्पेस इन योर वर्क. अब कौन से स्पेस है? जो ओल्ड पर्सन है, बुढ़े लोग हैं या रिटायर्ड है या रिटायर्ड होने वाले, वो लोग तुम्हारे घर काम कर रहे हैं. दे आर डोंट नो अबाउट द मैक्सिमम नॉलेज ऑफ एंड्रॉइड सिस्टम, दे आर डोंट नो अबाउट द मैक्सिमम आईटी टेक्नोलॉजी. और उनके सामने हायर टेक्नोलॉजी कंप्यूटर रखा गया कि आज से इसके ऊपर काम करना है. ही कैन वर्क? नो. द सिंपल आंसर इज नो, बिकॉज द वर्क प्लेस इज चेंज एंड द वर्क एक्टिविटी इज चेंज. द क्रिएटिविटी इज डन, डेवलपमेंट इज डन, बट द पर्सन आर नॉट चेंज. और उस वक्त क्या कॉन्फ्लिक्ट होता है, उनसे क्या वर्क करना है, वी आर द स्टडी अंडर दिस पॉइंट इन योर लास्ट मॉडल. ओके, द फोर मॉडल आर एक्सप्लेन हियर फ्रॉम नेक्स्ट वेडनेसडे. वन बाय वन मॉडल एक्सप्लेनिंग एंड योर सिलेबस आर स्टार्टेड. अंडर द फर्स्ट सिलेबस इंडिविजुअल बिहेवियर के ऊपर है. एक इंडिविजुअल पर्सन की क्या ह्यूमन स्किल होती है, ह्यूमन बिहेवियर क्या होता है, नेचर क्या होता है, उस नेचर के हिसाब से क्या वर्क कर सकता है, कौन सा करता है, कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, IQ level, EQ level, SQ level, thinking point, learning point,
प्री-रिसेप्शन पॉइंट्स के ऊपर स्टडी करेंगे. द नेक्स्ट इज इंट्रोडक्शन टू ग्रुप बिहेवियर. ग्रुप बिहेवियर के ऊपर, यानी जब एक इंडिविजुअल बिकम टू द ग्रुप, यानी वन मोर देन 2%, टू और टू मोर देन 10%, जब आते हैं तो बिहेवियर में या आईक्यू लेवल में, इक्यू लेवल में, स्किल लेवल में क्या चेंज आता है, पावर कितनी बढ़ती है, क्वांटिटी ऑफ वर्क कैसा होता है, एंड ऑल. देन ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर एंड मोटिवेशन वर्क, इसमें मोटिवेशन के बारे में स्टडी करेंगे, ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर क्या होता है इसके ऊपर स्टडी करेंगे. देन आजकल के ऑर्गेनाइजेशनल चेंज, क्रिएटिविटी एंड डेवलपमेंट के ऊपर स्टडी करेंगे. ओके, दीज आर योर फुल मॉड्यूल. आई विल एक्सप्लेन यू वन बाय वन. अन्यूट ऑल पार्टिसिपेंट, अन्यूट ऑल. ओके, एंड टेल मी एनी प्रॉब्लम इन फोर मॉड्यूल. अन्यूट एंड टेल मी एनी प्रॉब्लम. काही कोणाला अडचण आहे का? हॅलो. And which one language prepared for your study? Only English, English Marathi, Hindi. Unmute all. Unmute all. Hello. Unmute हो रहा है, देखो चेक करो. आकांक्षा मोरे, पवार, क्या नाम है इसका, पवार, व्हाट्स योर फुल नेम? गडकरी. पवार गडकरी, अनम कादरी की अम्मी का कॉल कर रहा है. ओके, द फर्स्ट वन. अब मैं जिससे फिगर है वन बाय वन जो कुछ ये कौन है, 8055 4B77, कौन है ये? वीडियो चालू कर रहा है? वीडियो बंद करा, वीडियो तुम्ही बंद करा, तिथे वीडियो तो कैमेरा तो असेल त्याच्यावर. हुसैन. ओके, ये 8055 4B77 कौन है? संगमी तांबे. अच्छा, संगमी तांबे, रिनेम युअर सेल्फ. हा, आता नाही केलं चालेल, नंतर मग प्रोफाईलला जा, झूमच्या प्रोफाईल मध्ये जा आणि तिथे ना एडिट कर गॅलेक्सी ग्रँड प्राइम, एडिट युअर नेम, तुम्हारी प्रेझेंटिंग या तुम्हारे मार्कशीट से गॅलेक्सी ग्रँड प्राइम चलेगा क्या तुम्हें? इफ यस देन मेंशन युअर नेम लाइक दिस. ओके, गॅलेक्सी ग्रँड प्राइम. सूरज, नाव गैलेक्सी ग्रैंड प्राइम, नाम क्या है तेरा? अरहम कानेकर. ओके, सूरज अनम्यूट यूर सर. अनम्यूट यूर. हाँ सूरज, अच्छा आपके लेक्चर में क्या चाहिए बता सूरज? एनी प्रॉब्लम इज टुडेस लेक्चर? या सर. हाँ सर, किसी को कोई प्रॉब्लम था आज के लेक्चर में, एक्सप्लेनेशन वगैरह? नहीं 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 सर. सिलेबस समझा तुम्हारा कौन सा है? नहीं नहीं नहीं. सिलेबस समझा कि नहीं समझा? हाँ समझा. ओके, हाँ सर समझा. ओके, हाँ सर समझा. अच्छा, सबने एक बार बोल लो, समझा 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 समझा. ओके ठीक है, अब सुनो मैं बोल रहा हूँ. हाँ फवाद, हाँ समझा. हाँ सुनो, मुझे कुछ बोलना. हाँ समझा फवाद. हेलो आणि समी कच्छवानी, यू आर अपसेंट इन टुडे लेक्चर. मी प्रेझेंटी लावणार नाही. मी कौशाली सर.
मला इथे दिसून येतो की शफी कौचली ऍब्सेंट आहे. शफी कौचली ऍब्सेंट. शफी कौचली ऍब्सेंट. काय विचारले नाही मला विचारताय. अरे त्यांचा आवाजच येत नाही. येतोय. हॅलो कोणाला आवाज. काबुली काबुली कमी ठेव. ओके ऑल ऑफ यू थँक्यू.